एक्सट्रीमली गुड क्वेश्चन, एक्सट्रीमली गुड क्वेश्चन। ब्रेस्ट मिल्क इज अमृत। तो मैं तो ये बोलता हूँ कि जब तक हो सकता है 6 महीने, 10 महीने, 12 महीने, 2 साल, 2 बूंद भी अगर मदर मिल्क बना पा रही है तो बच्चे को दो, 2 बूंद दो, क्योंकि उन 2 बूंद से इन्फेक्शन से फाइट करने की बच्चे की कैपेसिटी काफी बढ़ती है।